आज मेरी गाड़ी पिकअप है, इसका हल्का सा ब्रेक लगाने पे साउंड आ रहा है। अभी मैं ट्राई लेने जा रहा हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ ट्राई पे। अभी हम चेक कर रहे हैं जो गाड़ी में थोड़ा थोड़ा आवाज़ आ रहा है। जब हम ब्रेक लगाते हैं तो थोड़ा सा आवाज़ सुनाई देता है। अभी थोड़ा ढीला करके इसके व्हील खोल के हम देखेंगे क्या प्रॉब्लम है, क्यों आवाज़ आ रहा है। इस टायर में मुझे ज़्यादा आवाज़ लग रहा है। ये क्लिपर है, ब्रेक क्लिपर, ये रिम के साथ घिस रहा है। इधर से ये निशान देखिए आप, ये वाली इसके साथ घिस रहा है, ये इसके साथ इधर ये घिस रहा है। इधर ये पूरा ये पूरा अंदर की साइड ये घिस रहा है। देखिए इसमें आपको निशान दिखेगा इसका। जो बोल्ट नहीं लगा था इसकी वजह से ये क्लिपर आगे पीछे ब्रेक लगाने पे थोड़ा पीछे आ जाता था, और उसकी जैसे ही आगे पीछे होता था क्लिपर ये ब्रेक लगाने पे, तो उसके साथ टायर के रिम के साथ घिस रहा था। तो इसी प्रॉब्लम की वजह से ये इसके साथ घिस रहा है।